बोन्जर किड्स में आपका स्वागत है। हाथी और दोस्तों की कहानी। बहुत समय पहले की बात है। एक अकेला हाथी दोस्तों की तलाश में जंगल में चला गया। उसने जल्द ही एक बंदर को देखा और पूछने लगा, क्या हम दोस्त बन सकते हैं? बंदर ने तुरंत उत्तर दिया, तुम बड़े हो और मेरी तरह पेड़ों पर झूल नहीं सकते, इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन सकता। इस बात को सुनने के बाद हाथी ने फिर से अपनी खोज जारी रखी। तभी अचानक उसकी नजर एक खरगोश से पड़ी। वह उससे पूछने लगा, क्या हम दोस्त बन सकते हैं? खरगोश ने हाथी की ओर देखा और उत्तर दिया, तुम मेरे बिल के अंदर समा सकने के लिए बहुत बड़े हो, तुम मेरे दोस्त नहीं हो सकते। फिर हाथी तब तक चलता रहा जब तक उसकी मुलाकात एक मेंढक से नहीं हो गई। उसने पूछा, क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? मेंढक ने उत्तर दिया, तुम बहुत बड़े और भारी हो, तुम मेरी तरह नहीं कूद सकते। मुझे खेद है, लेकिन तुम मेरे मित्र नहीं हो सकते। हाथी अपने रास्ते में मिले जानवरों से पूछता रहा, लेकिन उसे हमेशा एक ही जवाब मिला। अगले दिन हाथी ने जंगल के सभी जानवरों को डर के मारे भागते देखा। उसने एक भालू को रोककर पूछा कि क्या हो रहा है, और उसे बताया गया कि बाघ सभी छोटे जानवरों पर हमला कर रहा है। हाथी अन्य जानवरों को बचाना चाहता था, इसलिए वह बाघ के पास गया और बोला, कृपया श्रीमान, मेरे दोस्तों को अकेला छोड़ दे, उन्हें मत खाओ। बाघ ने हाथी की बात नहीं सुना। उसने हाथी से केवल इतना कहा कि वह अपने काम से काम रखे। कोई और रास्ता न देखकर हाथी ने बाघ को लात मारकर डरा दिया। बहादुरी की कहानी सुनकर अन्य जानवर सहमत हुए। आप हमारे मित्र बनने के लिए बिल्कुल सही आकार के हैं। अब हाथी सभी छोटे बड़े जानवरों के साथ मित्रता करने लगा। कहानी की सीख। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि दोस्ती के लिए किसी प्रकार की आकार और साइज का होना आवश्यक नहीं होता है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और ऐसी और मजेदार कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।